अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। आज मैं आपको एक ऐसे सॉफ्टवेयर के बारे में बताने वाला हूँ जिसमें आप जो है वीडियो को जो है इन शॉर्ट कर सकते हैं। इस सॉफ्टवेयर का नाम भी जो है इन शॉर्ट है। तो इस वीडियो को देखने के बाद आप जो है अपनी वीडियो को बहुत ही आसानी के साथ जो है इन शॉर्ट में जो है कन्वर्ट कर लेंगे। तो इस वीडियो को जो है पूरा देखिएगा। Bir putlak aşk